ये है दुनिया की सबसे बड़ी मछली ब्लू व्हेल, जिसकी लंबाई 30 मीटर और वजन लगभग 180 टन तक होता है। इसके दिल का वजन 181 किलो का होता है और इतना बड़ा होता है कि दिल की धड़कन 2 किलोमीटर दूर से भी सुना जा सकता है। ये 200 दिनों तक बिना कुछ खाए रह सकती है और 25 दिनों तक बिना सोए, और ये एक बार में 4 से 5 टाइम तक खा सकती है। सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि कोई भी व्हेल पानी में सांस नहीं ले सकती। इसके सर पर एक छेद होता है जिससे ये पानी से बाहर आकर सांस लेती है और ये आधे घंटे से लेकर 2 घंटों तक सांस रोक सकती है। ब्लू व्हेल की आवाज है 500 मील दूर यानी 800 किलोमीटर दूर तक सुनाई देती है। ये जब बच्चे को जन्म देती है तो उस वक्त बच्चे का वजन 2.5 टन होता है और हर 1 घंटे 1.5 इंच तक बढ़ता है और रोजाना 200 से 300 लीटर दूध पी जाता है। ब्लू व्हेल 70 से 90 वर्षों तक ही जीती है।